तो ही बस के साथ आज हम लोग खेलने जा रहे हैं मोटरसाइकिल महल, पता नहीं क्या नाम है। तो गाइस मुझे गेम मिली है, मैंने कहा तो गाइस इसमें हम लोग को चलानी होती है बहुत सारी बाइकें। तो हर 100 हमारे पास इसमें पैसे नहीं होते, हमारे पास इसमें होते गियर्स। तभी मैं अपनी बाइक ले लेता हूँ। अभी मैं अपनी बाइक पे बैठ गई, शोर आ रहा है भाई, सब लोग बचना है यार ट्रैफिक पुलिस। इसमें ट्रैफिक बहुत ज़्यादा। ओ बस चलो ट्रक वाले पागल हो भाई। आज देखते हैं हम लोग कितने मतलब ये तो कलेक्ट कर सकते हैं। फुल स्पीड पे चल रही है। ओह क्या ओवरटेक किया है भाई, थोड़ा आहिस्ता करके ओवरटेक करते हैं भाई। केटीएम की बाइक है तो थोड़ा आहिस्ता करते हैं क्योंकि उसके टायर स्लिप हो जाते हैं। जो बड़ी तो मतलब कावासाकी बाइक होती है उसको तो दिक्कत है और जो करो और ये नहीं होती क्योंकि ना हाबुसा वगैरह हो जाती है, पर ये इतनी नहीं होती, स्लिप भी हो जाती है। तो भाई सभी इधर चलते हैं। चलो भाई भागो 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 भाई। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ मैंने कहा था इससे हो सकती है बाइक, अच्छी बाइक भागती है। भागो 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 ऐसा भागो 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 भाई गिर गया। गाइस बहुत गंदा गिर गए। इतना हमारे पास है कितने बार गाइस मेरी बाइक को भाई एक और बाइक निकालते हैं। ओ भाई सब चाहिए। ओ भाई पागल है क्या कर रहा है कि क्या भाई शौक मार क्या करते लोग पता नहीं लोग क्या कर रहे हैं। एकदम चाह लेते हैं, कोई ओवरटेक करता है, कोई ओवरटेक करता है। अभी देखते हैं कि हम लोग ये कोई बनाते हैं भाई। ये वीडियो ना मैं बस बनाऊंगा क्योंकि ना मैं आपको बता दूं हर मैं छोटी छोटी वीडियो डालूंगा, बाद में जो शिट मैं भागा बाद में जो है ना मैं बड़ी वीडियो डाला करूँगा। अब मैं छोटी छोटी बस 6 मिनट वाले वीडियो को एंड कर दूंगा। तो ये बता दूंगा इसका मतलब अगर हम मर गए ना मर गया तो है बात नहीं। तो बस मिलती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। गाइस कल भी एक वीडियो आएगी, ठीक है? नहीं कल नहीं, आज रात को आएगी वीडियो। तो गाइस सी यू, टाटा बाय बाय।